दोस्तों, आपने आसमान में उड़ते हुए प्लेन के पीछे ये वाइट लाइन जरूर देखी होगी और आपने ये सोचा भी होगा ये वाइट लाइन क्यों होती है। क्या ये लाइन प्लेन से निकलने वाले धुएं से बनती है? जी नहीं, ये कोई धुआं नहीं होता। असल में इसे कॉन्टर्स कहा जाता है। ये तब बनती हैं जब प्लेन लगभग 40 फीट की ऊंचाई पर उड़ रहा होता है। दरअसल 40 फीट की ऊंचाई पर तापमान -35 डिग्री तक पहुँच जाता है और इस तापमान पर जेट इंजन अपने अंदर बहुत अधिक हवा कंप्रेस करता है। तो ये हवा जेट इंजन के पीछे से छोटे छोटे पानी के कणों में निकलती है और क्योंकि तापमान बहुत कम होने पर ये छोटे छोटे पानी के कण क्रिस्टल में बदल जाते हैं, जो हमें वाइट लाइन के तौर पर दिखाई देते हैं।